नमस्कार दोस्तों, आयुर्वेदिक हेल्दी टिप्स में स्वागत है। दोस्तों आज का टॉपिक खांसी के बारे में बता रहे हैं। दोस्तों खांसी दो प्रकार की होती है। कफ खांसी, इसमें फेफड़ों में कफ बन जाता है। इस खांसी में सीने में दर्द भी होता है, गले में कफ के कारण बोल नहीं पाते सही से। दूसरी सूखी खांसी होती जो गले में दर्द और गले का बैठ जाना। खांसी एक दर्दनाक बीमारी होती है, इसमें मनुष्य रात में चैन से सो नहीं पाता है। आज इन दोनों खांसी की आयुर्वेदिक दवा बता रहे हैं। सबसे पहले कफ की खांसी की दवा बता रहे हैं। कफ की खांसी में प्रयोग किए जाने वाला कफ खांसी, काली मिर्च 500 चूर्ण 10 ग्राम, शहद की 1 चम्मच में प्रयोग करें। दिन में 2-3 बार चाटने से लाभ मिलेगा। नंबर 2, अदरक 1 चम्मच, शहद 1 चम्मच मिलाकर प्रयोग करें, लाभ मिलेगा। अब सूखी खांसी की दवा बता रहे हैं। प्रयोग किए जाने वाला सूखी खांसी, सुहागे की खील 10 ग्राम, अपामार्ग छाछ 10 ग्राम, प्रवाल रस 10 ग्राम, इन सभी को शहद के साथ प्रयोग करें। दिन में 3 बार, 1 हफ्ते में लाभ मिल जाएगा। काश दमन मट्टी, आईपेड़ 3 ग्राम, शक्कर टीका 3 ग्राम, वंशलोचन 6 ग्राम, सम अरबी 6 ग्राम, निशाचता 6 ग्राम और खसखस दाना 6 ग्राम। इन सभी औषधियों को पीस लें और इनमें थोड़े से जल से घोंट लें और गोली बनाकर सुखा लें। यह दवा बार बार उठने वाली सूखी खांसी और बहुत लंबे समय से हो रही हो उसके लिए सही काम करेगी। श्वास का हल ले दवा बनाने का तरीका, अदरक रस, लहसुन रस, नींबू रस और शुद्ध शहद, इन सभी को मिलाकर बोतल में रख लें। इसका प्रयोग दिन में 2-3 बार करें, 1-1 चम्मच। आप लोगों को दोनों प्रकार की खांसी की दवा बताई है, इसका प्रयोग करें। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट, चैनल सब्सक्राइब।